ये एक अद्भुत तालाब देखने को मिला है। ये इस तालाब का रहस्य आप लोग को बताएंगे बाद में, पर हम कुछ इस पहाड़ के बारे में दिखा देते हैं। व्यू देखिए, ये पहाड़, ये इधर देखिए, इधर पहाड़ है, इधर भी पहाड़ है। ये दो पहाड़ों से भी मिलकर बीच में तालाब बना है। इस तालाब में दोनों पहाड़ से पानी आता है, बीच में गर्व होता है। इससे स्थानीय लोगों का काफ़ी ज़्यादा मददगार हुआ है, क्योंकि इसी पानी से खेत की सिंचाई भी होता है और यहाँ पर पशु वशु को भी पानी मिल जाता है। हमारे देखिए छोटे भाई लोग नहा रहे हैं इस तालाब में। ये नदी काफ़ी लगता है, ये तालाब गहरा है, अंदर हो सकता है जाने पर डूब जाएगा। क्या ज़्यादा गहरा है या कम है तो बाद में पता चलेगा। अब इसमें हम बाद में नहा कर दिखाएंगे इसको।